नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर गोकेन गेयू है। मैं अरुणाचल प्रदेश से हूँ, जो कि हमारे भारत देश की बहुत खूबसूरत प्रदेश में से एक है। मैं लोहित डिस्ट्रिक्ट के इंदिरा गांधी गवर्नमेंट कॉलेज तेजू के हिस्ट्री डिपार्टमेंट में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। हालांकि मैं इतिहास विभाग की हूँ, लेकिन मुझे पोइट्री लिखने का बचपन से ही शौक़ है। मैं देवेंद्र जोशी जी को तहे दिल से धन्यवाद कहना चाहती हूँ। मुझे जन सरोवर मंच के द्वारा मेरी कविताओं को पढ़ने का मौका दिया, इसीलिए देवेंद्र जोशी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आज मैं अपनी कुछ कविताएं आप लोगों के समक्ष पढ़ना चाहती हूँ। मेरी पहली कविता का शीर्षक है वसंत ऋतु। वसंत ऋतु बहुत छोटी होती है। इससे पहले कि हम इसे महसूस करें, यह ख़त्म हो जाती है, जैसे कि कोई मधुर गीत समाप्त हो जाती है। इससे पहले कि हम इसकी सुंदर धुन समझ सके, यह समाप्त हो जाती है। बसंत ऋतु बहुत छोटी होती है। इससे पहले कि हम इसकी सराहना करें, इसकी खूबसूरती चली जाती है, जैसे कि कोई बड़ी सी खाली जगह ख़त्म हो जाती है। इससे पहले कि हम इसकी विशालता महसूस कर सके, ये समाप्त हो जाती है। हाँ, बसंत ऋतु बहुत छोटी होती है। इसे सराहने से पहले ही यह हमारे हाथों से फिसल जाती है, ऐसे जैसे कि एक लंबी जिंदगी यूं ही ख़त्म हो जाती है। इससे पहले कि हम इसे समझ सके, यह ख़त्म हो जाती है। बसंत ऋतु बहुत छोटी होती है। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है खुद को वक्त देना है अभी मुझे। ज़रा ठहरो कुछ देर, थोड़ा वक्त लगेगा। समय, कृपया धीरे धीरे आगे बढ़ो। मैं तुम्हारे साथ चलना सीख रही हूँ, लेकिन इसमें वक्त लगेगा। ज़्यादा तेज मत चलो। ज़रा ठहरो कुछ देर, थोड़ा वक्त लगेगा। करने को बहुत कुछ बाकी है। कई अधूरे सपनों को मुझे दफनाना है। कई दर्दनाक यादों को मुझे मिट्टी में सुलाना है। मैं उन्हें दफनाने के लिए एक खूबसूरत जगह ढूंढ रही हूँ, लेकिन इसमें वक्त लगेगा। मुझे बहुत से अनकहे शब्द कहने हैं। कई अव्यक्त भावनाएं जाहिर करनी है। कई अनछुए पल मुझे जीने हैं। मुझे बहुत सारे प्यारे पल जुटाने हैं, लेकिन इसमें वक्त लगेगा। ज़्यादा तेज मत चलो। ज़रा ठहरो कुछ देर, थोड़ा वक्त लगेगा। समय, कृपया धीरे धीरे चलो। मुझे अपना प्यार ढूंढना है, लेकिन इसमें भी शायद वक्त लगेगा। मैं खुद भी इन लम्हों को जीना चाहती हूँ। समय, ज़रा रुको। इनको साकार होने में थोड़ा तो वक्त लगेगा। इन सब के लिए खुद को वक्त देना है अभी मुझे। समय, ज़रा ठहरो कुछ देर, थोड़ा वक्त लगेगा। मेरी तीसरी कविता का शीर्षक है जुगनू। क्या मैं जुगनुओं को दोबारा देख पाऊंगी? सभी जगह इतनी भीड़ भाड़ वाली और ढमघोटू है। मुझे डर है कि मैं उन्हें दोबारा कहीं न देख पाऊँ। क्या मैं फिर से जुगनुओं को ढूंढ पाऊंगी? कोहरे से भरे हुए सारे रास्ते बहुत धुंधले हैं। मुझे डर है कि शायद मैं उन्हें दोबारा ना पा सकूं। अरे जुगनुओं, औरों की तरह तुमने भी मुझे अकेला छोड़ दिया। भीड़ भरी जगहों पर अकेले, धुंधली राहों पर अकेले। मेरे मित्रों, वे दिन गए जब आप सब संजोते थे, जगमगाती रोशनियों से भरी मेरी राहें। वे दिन गए जब आप सब मेरे यहाँ मुझसे मिलने आते थे। अब तुम में से कोई मेरी राहें नहीं सजाता। अब तुम में से कोई मेरी जगह मुझसे मिलने नहीं आता। मानो सब भी डरे हुए हो। भीड़ भाड़ वाली जगह, धुंध भरे रास्तों से डर लगता है। भीड़ भरी जगहों में खो जाने से डर लगता है। मेरी तरह मानो तुम भी डरे हुए हो, मुझे फिर से ना पा सकने का डर। मानो तुम भी डर गए हो मेरे दोस्तों। डर है कि धुंधले रास्ते तुम्हें मुझ तक शायद ना ला पाए। मेरी
और एक कविता मैं पढ़ना चाहूँगी जो कि इंग्लिश में है। इसका टाइटल है, कविता का टाइटल है अ सी लोटस। She was a lotus, a sea lotus she was. She was born in marshland, she was a sea lotus, and yes, she rised above the swamp. She was like a seed thrown away, but sprouted to be a tree. She became a tree because she was a sea lotus. She was like a rose with thorns, but she bloomed, surpassing the thorns. She bloomingly defeated the thorns because she was a sea lotus. She was like a cocoon wrapped and cased, but she metamorphosed. She metamorphosed and became a butterfly, a beautiful butterfly to fly high. She fly high, breaking the cage and bondage because she was a sea lotus. She was like a wildflower unnurtured and unnoticed. The wildflower bloom and shine in the midst of the forest. She was standing, blooming and shining by herself because she was a sea lotus. She was like a bird building her nest herself, flying here and there, doing work day and night. She was a hard-working bird. She built her nest herself. A small nest she built herself because she was a sea lotus. She was a sea with a dream, a sea with a determination to prove herself. She was a sea with a decision to rise above the swamp and to keep the swamp below her feet. She defeated the swamp by rising above the swamp. She shine and rise above the swamp because she was a sea lotus.